हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ गणेश टॉक वर्ल्ड। तो गाइस, आप में से कई सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर हमको जर्मन शेफर्ड खरीदना है, जर्मन शेफर्ड खरीदना है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत ही हाई क्वालिटी के पपीज़। आप खुद देख लेंगे पपीज़। उनकी मदर की भी वीडियो अवेलेबल है और फादर की वीडियो भी अवेलेबल है। ठीक है, आप देख सकते हैं मदर भी बहुत अच्छी क्वालिटी की है, फादर भी बहुत बढ़िया क्वालिटी का था। फादर की वीडियो नहीं है गाइस, फादर ऑलरेडी सोल्ड हो चुका है, लेकिन फादर की पिक्चर्स हैं, लॉक लगने की भी पिक्चर्स हैं, तो आप कंफर्म्ड हैं कि ये पपीज़ उसी के हैं। ठीक है, बाकी आप पपीज़ की क्वालिटी देखिए। और सबसे बढ़िया गाइस, मैं आपको बात बता दूं, ये पिल्ले अभी 20 दिन के भी नहीं हैं और आप देखिए कितने चौड़े हैं, मतलब माइंड ब्लोइंग। ठीक है, एक बहुत अच्छे पपीज़ अभी बहुत छोटे हैं और बहुत अच्छे हैं। ये 1.5 महीने के तो भालू बन जाएंगे एकदम। तो आप इनको देखिए। और सबसे अच्छी बात ये है गाइस कि ये अभी सिर्फ और सिर्फ ये सिर्फ 2 ही पैदा हुए हैं, पूरे लिटर में सिर्फ 2 ही पपीज़ पैदा हुए हैं। तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि पपीज़ कितने अच्छे वाली क्वालिटी के होंगे। इनका प्राइस गाइस, प्राइस की बात कर लेते हैं। प्राइस गाइस बहुत कम है, क्योंकि ये एक गांव में अवेलेबल है। गांव में आप सब जानते हैं हर चीज़ सस्ती होती है, तो पपीज़ भी सस्ते हैं। और सबसे बड़ी बात कि ये होम ब्रीडिंग के बच्चे हैं, इनमें कोई भी किसी भी तरह का कमीशन नहीं जुड़ा हुआ है, तो ये इसीलिए भी बहुत ज़्यादा ही सस्ते हैं। क्वालिटी के हिसाब से तो माइंड ब्लोइंग प्राइस है ये, आप तुरंत इसको ले लीजिए अगर आप आसपास हैं तो। अब मैं बता देता हूँ गाइस ये कहाँ पे अवेलेबल हैं। ये अवेलेबल हैं हरियाणा में, रेवाड़ी में, काकोरिया विलेज में। ठीक है, इनके प्राइस की बात कर देते हैं गाइस। प्राइस भी बहुत कम है। प्राइस इनका है मेल का 8000 और फीमेल पपी का 6000। अब मैं आपको इन दोनों पपीज़ और मदर और फादर सबकी वीडियो दिखा देता हूँ। आप देखिए पपीज़ की क्या क्वालिटी है। आप तो वीडियो एंजॉय कीजिए, फिर हम लोग बात करते हैं।
गाइस, आई होप आपको ये पपीज़ पसंद आए। ठीक है, मैं इनके बारे में फिर से डिटेल्स बता देता हूँ। मेल का प्राइस है 8000, फीमेल का 6000। जो मेल है वो ब्लैक एंड टैन कलर में है, जो फीमेल है वो थोड़ा सेबल कलर है उसका। आप सेबल इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं, सेबल कलर होता है जर्मन शेफर्ड का। इंडिया में थोड़ा रेयर है, बट अमेरिका में अगर आप बिलीव करोगे तो मैं आपको बताऊं कि ब्लैक एंड टैन से भी ज़्यादा सेबल जर्मन शेफर्ड है अमेरिका में। ठीक है, तो आपको मैंने वीडियो दिखाई मदर फादर की भी, तो आप देख सकते हो एकदम प्योर क्वालिटी हैं, काफ़ी सस्ते हैं। ये अवेलेबल है हरियाणा में, और डिलीवरी इनमें अवेलेबल नहीं है। और मेरे ख्याल से मैंने आपको सब बताया। हाँ, और ये लिटर में सिर्फ 2 ही पैदा हुए हैं, तो काफ़ी हैवी बोन बच्चे हैं, अच्छे खासे बच्चे हैं। तो आप अगर लेना चाहते हैं तो हरियाणा में रेवाड़ी में काकोरिया विलेज में है। ओनर जी जो हैं उनका नाम है सचिन, उनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप उनसे बात कर सकते हैं इन पपीज़ को ख़रीदने के लिए। तो देर मत करिए गाइस, जल्द से जल्द उनसे बात करिए, क्योंकि मेरे हिसाब से बहुत ही अल्टीमेट क्वालिटी के पपीज़ हैं इस रेट में, तो बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट क्वालिटी के पपीज़। और अगर आपके घर पे भी गाइस ऐसे पपीज़ हुए हैं जो आप चाहते हो कि मैं अपने चैनल पे उनकी वीडियो डालूं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि सर हमारे घर पे ये पपीज़ अवेलेबल हैं और हम इतना प्राइस एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो मैं आपको खुद से व्हाट्सएप करूँगा। आप मेरे व्हाट्सएप पर वीडियो भेजो, मैं यहाँ पर डालूँगा एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आपके घर पे कोई मिक्स डॉग है तो भी आप मुझे भेजो, तो भी मैं क्या कहते हैं डालूंगा। जो आप अगर चाह रहे हो कोई फ्री में अडॉप्ट कर ले, तो भी मैं उसकी वीडियो डालूंगा। ठीक है, तो उसमें भी कोई टेंशन नहीं है गाइस। और इस चीज़ के लिए मैं अपने चैनल पर वीडियो डालने के लिए एक भी रुपया, एक भी पैसा कमीशन नहीं लेता। मैं बायर को नंबर भी आपका ही दूंगा, डायरेक्टली आपसे बात करेगा, मेरा इसमें कोई कमीशन नहीं है। तो गाइस, इसी के साथ ये एपिसोड ख़त्म करते हैं। आप देखते रहिए आपका अपना फेवरेट चैनल गणेश डॉग वर्ल्ड।